बेबी, मुझे नींद आ रही है। ठीक है बेबी, आप सो जाओ, लेकिन फोन मत काटना। लेकिन क्यों? क्योंकि आपकी सांसें सुननी है मुझे। पापा, आप जब लेटरिन करने जाओ तो मुझे बता देना। क्यों? कुछ नहीं, बस वो ऐसे ही बता देना आप। आओ बता दें। 2 hours later. बेटा, अरे दीपू बेटा, हाँ पापा। हम लेटरिंग करने जा रहे हैं। ठीक है पापा। मौत के